अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम यासिर है। मैं अल खैर गोट फार्मिंग से हूँ और ये मेरे पास 3 राजनपुरी बकरियाँ हैं। ये ख़ास मैं डेरा गाजी ख़ान से लेकर आया था जानवर, तो तकरीबन 1.5 महीने से मेरे पास है। ये 4 सेल हैं। एक ये है, ये मैं दिखा दूँ आपको। ये अभी खीरी है, 6 माह की है। और ये एक और बकरी है राजनपुरी, ये भी 6 माह की है, खीरी प्योर राजनपुरी है। और इसके अलावा ये एक और है मेरे पास। अभी पानी पीने में मसरूफ़ है, बाहर आती है तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, ये देखें फ्रेंड्स, ये तीसरी बकरी है राजनपुरी। ये ज़रा बड़ी है, ये 7 महीने की है। तीनों बकरियां माशाल्लाह फुल एक्टिव हैं। फ्रेंड्स, ये तीनों की फुल एंड फाइनल प्राइस 26,000 ईच है। एक बकरी जो है वो 26,000 की है। अगर आप में से कोई इंटरेस्टेड हो तो ज़रूर मुझसे कांटेक्ट करें। इस वीडियो के एंड में कमेंट्स में कर सकते हैं, या फिर मेरा नंबर है 03162336 इसी नंबर पर आप कॉल कर लें, इसी पे व्हाट्सअप कर लें। मैं कराची से ही हूँ, तो अगर कोई कराची में अगर कोई इंटरेस्टेड है तो उनको तो मैं विज़िट भी करवा दूँगा। और अगर फर्दर कोई वीडियो वगैरह चाहिए, पिक्चर वगैरह चाहिए तो आप ज़रूर कांटेक्ट करें। मैं आपको डिटेल पिक्चर और वीडियोस वगैरह भेज दूँगा इन तीनों की। तो ये 3 राजनपुरी बकरियाँ अवेलेबल हैं। ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू। फिर इंशाल्लाह ताला बात होती है। अल्लाह हाफ़िज़।